दोस्तों तुहानू याद होवेगा कि पिछले समय दे विच इंद्रजीत हसनपुरी जो कि एक गीतकार फिल्मकार जिसने पंजाबी फिल्मों दे विच पंजाबी गायकी दे विच बहुत काम किया पिछले दिन टोरंटो आए सन तो वो जो वापस इंडिया गए उत्थे जा के वह स्वर्ग सुधार गए। असी उन्हां नाल इत्थे इंटरव्यू की सी ते मैं तुहाडे नाल वादा किया सी कि मैं वो इंटरव्यू तुहाडे लई लै के पेश होवांगा। मैं उन्हां नाल उस इंटरव्यू दे विच काफ़ी गल्लां कीतियां हन उन्हां दे उस सफर बारे। लो इस बार लैके पेश होया उस इंटरव्यू का पहला भाग। दोस्तों मैं तुहाडा एक बार फिर स्वागत करदा हाँ झांझर दे इस इंटरव्यू सैक्शन दे विच। असी अपने इस सैगमेंट दे विच गल करदे हां उन्हां लोकां दे नाल जिन्हां ने अपने किसी ना किसी फील्ड दे विच मारका मारिया होवे काम कीता होवे ते नाम बनाया होवे ते लोकी उन्हां दे काम नूं सराहुंदे हो। पर अज मैं जिस कलाकार की गल करन जा रहा हाँ उस कलाकार का नाम है इंद्रजीत हसनपुरी। तुसी सारे इन्हां नूं हसनपुरी जी दे नां तों भी जानते हो। इन्हां ने अपनी जिंदगी दे विच जिथे पंजाबी गीत लिखे हन बहुत सारे वड्डे वड्डे सिंगर्स ने गाए हन ते उत्थे ही इन्हां ने फिल्मां भी बनाईआं हन। आओ स्वागत करदे हाँ अपने इस प्रोग्राम दे विच इंद्रजीत हसनपुरी जी का। मेहरबानी तुहाडी, तुहाडा भी बहुत बहुत धन्यवाद। तुसी मैनूं मौका दित्ता झांझर टीवी दा ते तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद। हसनपुरी साहब जिथे आपां गल कर रहे हां तुहाडी लेखनी बारे पहला जो क्वेश्चन मैं तुहाडे रूबरू करना चाहुंदा हाँ वह है तुहाडे गीतां बारे जो तुसी गीत लिखे हन। तुहाडा यह सफर किवें शुरू होया? लिखे तो बचपन तो ही मैनूं शौक, लेकिन जो मेरा रिकॉर्ड होया 53-54 दे विच पहला रिकॉर्ड होया ते वो गीत बहुत पॉपुलर होया। उसी एक गीत ने मैनू इंद्रजीत तो रातों रात हसनपुरी बना दिया। तुसी जिहड़ा पहला गीत जो लिखिया सी तुहाडा जिहड़ा तुसी हसनपुरी तुहाडा पिंड है नी जी ते तुसी वो अपने नाम दे नाल उसनू जोड़िया ते पहले गीत तो तुहाडे नाम नाल सी जां तुसी इहनू बाद दे विच अपने? नहीं, पहले गीत तो मेरे नाम दे नाल सी, मैं शुरू तो ही अपने पिंड दा नाम रखिया। ਪਹਿਲਾ ਗੀਤ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਬਾਰੇ ਹੁਣੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸੋਗੇ ਕਿਹੜਾ ਗੀਤ ਸੀ ਅਤੇ ਕਿਸਨੇ ਗਾਇਆ ਸੀ? ਉਹ ਸ਼ਾਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਦੋ ਭਰਾ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸ਼ਾਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਐਂਡ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਉਹ ਗਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਯਮਲੇ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੀਤ ਮੇਰਾ ਰੇਡੀਓ 'ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗਾਇਆ, ਰੇਡੀਓ ਤੋਂ ਗਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਇੰਨਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਹੀ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਗੀਤ ਸੀ ਸਾਧੂ ਹੁੰਦੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਕੁੰਡ ਕੱਢ ਕੇ ਖੈਰ ਨਾ ਪਾਈ ਜੀ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਰਾਂਝਾ ਜੋਗੀ ਬਣ ਕੇ ਹੀਰ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਜੋ ਖੈਰ ਮੰਗਦਾ ਜੀ, ਉਸ ਮੌਕੇ ਦਾ ਗੀਤ ਸੀ ਜੀ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾ ਸਬਜੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਜਿੱਥੋਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਨੇ ਅੱਗੇ ਤੁਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ। ਬਿਲਕੁਲ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੀਤ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਲਿਖਣ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ੇ ਆ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ? ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕੋਈ ਵਿਸ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਹਰ ਵਿਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੀਤ ਲਿਖੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ 'ਤੇ ਵੀ, ਕਿਸਾਨ 'ਤੇ ਵੀ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਿੱਸੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਅਤੇ ਜੋ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰਦਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਹਿਰ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਯਾਦ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਤਜਰਬਾਤ ਉਹ ਹਵਾਦਸ ਕੀ ਸ਼ਕਲ ਮੇ ਜੋ ਕੁਛ ਮੁਝੇ ਦੀਆ ਹੈ ਲੌਟਾ ਰਿਹਾ ਹੂੰ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਜ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਅਨੁਭਵ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਅਜੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਪਰੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੇ ਜੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਸੇਧ ਦੇ ਸਕਣ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗੀਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਖੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਮਾਣ ਤਾਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਕਦੇ ਵੀ ਗਲਤ ਪਾਸੇ ਕਲਮ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੀਤ ਲਿਖੇ ਹਨ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਲਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲਮ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਹਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸਬੱਬ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ? ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜਦੋਂ ਇਹੀ ਗੀਤ ਜਿਹਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਲੈ ਜਾ ਛੱਡੀਆਂ ਬਣਾਉਣੇ ਤਾਣੇ, ਇਹ ਬੜਾ ਪਾਪੂਲਰ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਬੰਬੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਆਏ, ਮਿਸਟਰ ਦੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਲੱਭਦੇ ਲੱਭਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਗੀਤ ਲਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬੰਬੇ ਲੈ ਗਏ,
वो फिर बढ़ा रहे थे इन्नी रीसा पंजाब दियाँ, तो मैं वो भी दो गीत लिखे। वो एको कमरे से ठहरे हुए थे, उन्होंने एक फॉरेंसर से ते एक वो आप से, तो ब्लैक एंड वाइट का जमाना से, कलर फिल्म आज शुरू हुई ही सी नवी नवी, एक अद्धी फिल्म भी आई सी। तो वो आपस में रात में गल्लां करिया करन कि यार दो दो लख रुपया आप बचो, तो लख रुपया लगना सी। तो उतो मेरे मन च आई भी जिस काम असी करते हैं, गीत भी मैं लिखे ने, तो मैं स्टोरी भी लिख सकता, तो मैं क्यों ना आप फिल्म बनाऊ। तो मेरे दिमाग में गल फिर उतों बह गई, तो ये बारे सोचता रहा। फिर सबब बन गया कि अजीत सिंह देओल ने जेडे मेरे दोस्त है धर्मिंदर के छोटे भरा, वो मेरे दोस्त से, उन्होंने मैं एवं पूछया बी जे मैं फिल्म बनावा तो धर्मिंदर भाजी फ्री काम कर दे, तो उन्होंने हामी भर ले भी कर देंगे। बस फिर मेरी नींद आराम हो गई, तो मैं इस बारे सोचने लग गया, क्योंकि मैं उत्थे उस तो पहले पेंटिंग करता सी, पेंटिंग की मेरी दुकान से हैंड टू माउथ काम सीगा, कोई मेरे को पैसे बहुते है नहीं सी, तो एक दिन की शूटिंग जो कि भी है नहीं सी, लेकिन मैं कोशिश करके एक दिन का इंतजाम किया। तो गए धर्मिंदर होना का पहले दिन ही शूटिंग की थी। पहले दिन शूटिंग करके तो उन्होंने जो का उन्होंने काम कर दिता, उन्होंने नाम बहुत सी, तो फिर मार्केट से मैं पैसा मिलना शुरू हो गया, तो मैं इस तरह फिल्म प्रोड्यूसर बन गया। जे धर्मिंदर होनी मेरी बाँह ना फटते है जी, तो शायद मैं जिंदगी कहीं फिल्म प्रोड्यूसर नहीं बन सकता, राइटर तो सीगा ही। पर मैनू जिन्हें भी दोस्त मिले, एक तो कल धर्मिंदर ने, एक साढ़े परमजीत सिंह जी खटड़ा ने, उन्होंने मैं माइक तौर पर बड़ी हेल्प की। मैं जिन्हें भी दोस्त मिले सब ने मेरी बाँह फट के मैं खड़ा करने की कोशिश की थी। तो मेरी भी हूँ यही कोशिश रहती है कि जो कोई मैं नज़र आता तो मैं वो बाँह फट के अगे लिया चाहना, उन्होंने लिया के प्लेटफॉर्म भी देता है, उन्होंने गीत भी देते हैं, फिल्म के मौका भी देता है। तुम हैरान हो गए, फिल्मों में भी मैं सत्त अठ बंदे इंट्रोड्यूस नवे किए, पहला गाने वाले करते, फिर मैं फिल्मों में भी नवे बंद चार्ज दिता।